समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी प्रतियोगी परीक्षा को लेकर चारबाग रेलवे स्टेशन पर अभ्यर्थियों की भीड़ व व्यवस्थाओं का जायजा लेने के लिए रविवार को सीनियर डीसीएम कुलदीप तिवारी स्टेशन पहुंचे। स्टेशन डायरेक्टर प्रशांत कुमार व्यवस्था संभालते हुए नजर आए। सीनियर डीसीएम ने बताया कि प्रतियोगी परीक्षा के लिए बड़ी संख्या में अभ्यर्थी पहुंचे थे, जिसे देखते हुए 65 अतिरिक्त स्टाफ की तैनाती की गई। अतिरिक्त टिकट व पूछताछ काउंटर खोले गए। सुरक्षा व्यवस्था मजबूत बनाने के लिए आरपीएफ के 50 अतिरिक्त जवान तैनात किए गए। परिसर की सक्रिय निगरानी के लिए सीसीटीवी कंट्रोल रूम में मॉनिटरिंग और गाड़ियों व प्लेटफॉर्मों की जानकारी की उद्घोषणा लगातार की जाती रही है। फिलहाल इस खबर में बस इतना।